न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। पुलिस अधिकारियों के साथ पुलिस लाइन में पुलिस कर्मियों के साथ धूमधाम से मनाई होली। अजमेर पूरे जिले में होली का त्योहार बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है। साल भर लोगों की सुरक्षा व्यस्त रहने वाले अजमेर पुलिस के अधिकारियों ने समय निकालकर सभी ने साथ में होली समारोह का आनंद लिया। अजमेर के पुलिस लाइन में शनिवार को होली का महोत्सव आयोजन किया गया, जिसमें अजमेर आईजी, एसपी, उप अधीक्षक और सभी थानों के अधिकारियों सहित पुलिस के जवानों ने होली का आनंद लिया। इस दौरान सभी पुलिस अधिकारियों ने पुलिस के गीत पर जमकर होली का हुड़दंग किया। वहीं सभी ने एक दूसरे को अबीर गुलाब लगाकर होली की शुभकामनाएं दी। समुदाय में शब-ए बारात इस्लामिक दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण होती है। मुस्लिम समाज के लोग रात भर जागकर इबादत करते हैं, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं। शब-ए बारात मुस्लिम समुदाय के लिए इबादत की रात मानी जाती है, यानी इस रात में लोग इबादत करते हैं और अल्लाह को अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं। अजमेर के मुस्लिम धर्मावलंबियों ने शब-ए बारात को शुक्रवार को परंपरागत रूप से मनाया गया। इस अवसर पर अजमेर ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती की दरगाह में विशेष नमाज अदा की गई। वहीं पर घरों में बुजुर्गों ने मस्जिद
पसंदीदा मीठे व्यंजन बनाकर खिलाए और सब 5 में सभी रात को कब्रिस्तान पहुंचकर मुगल्सों की कब्र पर अधिकतर और फतिया पढ़कर दुआएं की। महिलाओं ने भी इस रात को इबादत की और मस्जिद में पूरी रात आयोजन चले। आज शब मेराज की रात है। शब मेराज की रात को लोग इबादत करते हैं। इबादत के अंदर में शुमार रहते हैं। अपने बुजुर्गों के लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं। हुजूर गरीब नवाज के आस्थान आलिया के ऊपर में सैकड़ों हज़ारों लोग यहाँ पर इबादत करने के लिए आए हुए हैं। दूर दराज से यहाँ इबादतें कर रहे हैं और अपने बुजुर्गों की, अपने चाहने वालों की मग़फ़िरत के लिए दुआ कर रहे हैं। ये मग़फ़िरत की रात है, इबादत की रात है। अल्लाह ताला सबकी दुआओं को कबूल करता है, सबकी मग़फ़िरत के लिए दुआएं कबूल करता है। सबको अल्लाह ताला इबादत करने का मौका देता है और अल्लाह ताला सबकी दुआओं को कबूल फरमाता है। आमीन सुम्मा आमीन। अजमेरगंज थाना क्षेत्र में चोरों ने मंदिर को बनाया निशाना। हौसले लगातार बुलंद होते जा रहे हैं। गुरुवार गंज थाना क्षेत्र में महादेव मंदिर में चोरों ने हजारों की नकदी व चांदी के छत्र चोरी कर लिए। में चोरों के हौसले लगातार बुलंद नजर आ रहे हैं। चोर अब मंदिरों को भी निशाना बनाने लगे हैं। गुरुवार देर रात गंज थाना स्थित महादेव मंदिर में चोरों ने चोरी की वारदात को अंजाम दिया और मंदिर की दान पेटी से हजारों रुपए और नकदी चांदी के जेवरात चुराए गए। जगह है यार, किस तरह की वारदात हुई? ये गंज स्थित बटेश्वर महादेव मंदिर है। यहाँ पर 17 तारीख को हमारे होलिका दहन के बाद फागोत्सव का आयोजन था। फागोत्सव का आयोजन रात को 12 साढ़े 12 बजे चला। उसके बाद हमने साफ़ सफाई करके घर पे चले गए थे और फिर वापस सुबह जब 6 बजे आए, मंदिर खोला तो पीछे वाला थाने की साइड के अंदर जो गेट है गली के अंदर, वो गेट का अग्निहोत्री के निर्देश में बनी फिल्म द कश्मीर फाइल 1990 के दशक में घाटी से कश्मीरी पंडित में अत्याचार को लेकर इस फिल्म का लोगों में एक अलग ही जोश और जुनून देखने को मिल रहा है। शनिवार को भारतीय जनता पार्टी के उत्तर विधायक वासुदेव देवनानी ने भाजपा कार्यकर्ताओं को फिल्म दिखाई। अग्निहोत्री के निर्देश में बनी फिल्म द कश्मीर फाइल 1900 दशक में घाटी से कश्मीरी पंडितों से नरसंहार पलायन के इर्द गिर्द बनी गई इस फिल्म को लोगों के एक अलग ही जोश जुनून को देखने को मिल रहा है। शनिवार को भारतीय जनता पार्टी उत्तर विधायक वासुदेव देवनानी अजमेर और भाजपा शासन कार्यकर्ता ये फिल्म सिनेमा हॉल में दिखाई। भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय, मातरम मातरम वंदे मातरम, अजमेर का एक ही देव वासुदेव वासुदेव। अजमेर के उत्तर के कार्यकर्ताओं ने संतों के साथ कश्मीर फाइल्स का पिक्चर देखी, जिसमें जिस प्रकार से इस्लामिक आतंकवादियों ने कश्मीर में हिंदुओं के साथ अत्याचार किए, न उन्होंने महिलाओं को छोड़ा न बच्चों को छोड़ा, और जन्नत के नाम पर जिस प्रकार से आतंकवाद का नंगा नाच वहाँ नचाया गया, जिसके कारण से हज़ारों कश्मीरी पंडितों का पलायन भी हुआ, उनकी हत्याएं भी हुईं, उनकी संपत्ति और उनके परिवार बर्बाद भी हुए। ऐसे दृश्य देख करके हृदय विदारक दृश्यों से सबका मन हिल उठा और हमें लगा कि समाज में ऐसी जागृति चाहिए जिसे इस प्रकार के इस्लामिक आतंकवाद भारत में न पनप सके। हम सब लोग मिलकर के इस देश का गौरव ऊंचा करें और इसमें आतंकवाद की जगह नहीं है, न इस्लामिक आतंकवाद की जगह है। हम जागरूक रह करके इसके खिलाफ तो एक वातावरण फैलाएं और साथ में हम संगठित होकर के एक भारत के
भविष्य को संवारें, भारत को विश्व गुरु के स्थान पर मोदी जी के नेतृत्व में हम जो ले जा रहे हैं वह आगे बढ़े। मैं इस फिल्म को बनाने में अग्निहोत्री जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं, जिन्होंने इस प्रकार की फिल्म बना करके हम सबकी आंखें खोल दी हैं और अजमेर वासियों के, पूरे भारतवासियों के इस समय इससे आंखें खुल गई हैं। हम सब लोगों को लगता है कि इस प्रकार की बात को हम जन जन तक पहुंचा करके हुए हम इस दृश्य के घटनाओं की चर्चा करते हुए हमारे भविष्य में इस प्रकार के, हमारे शहर में, हमारे राजस्थान में, हमारे देश में इस प्रकार की घटनाएं न घटें, इसकी सावधानी हम सब लोग बरतें और जागरूक रहें, ये मेरा इस अवसर पर निवेदन है। मॉल के जो यहाँ के प्रबंधक हैं उनका मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, जिन्होंने इस प्रकार का निःशुल्क हमारे लिए व्यवस्था करके और हम सबको यह पुण्य का काम करने दिया, हम सबको दिखाया। इसलिए मैं इनोवेक्स वालों को और यहाँ पे मॉल वालों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, उनको धन्यवाद देता हूँ। आशा करता हूँ कि आगे भी इस तरह के राष्ट्रीय कार्यों में वो अपना सहयोग देते रहें। संत पाठक जी महाराज चित्रकूटधाम पुष्कर से आज हमने यहाँ पर द कश्मीर फाइल देखी। ये एक पिक्चर नहीं है साहब, ये पिक्चर नहीं, एक ऐसा इतिहास है जो हमसे छुपाया गया, हमसे दबाया गया। धन्य है उन कलाकारों को जिन्होंने ये किरदार निभाए, जीवंत किरदार निभाए हमारे सामने, उस अग्निहोत्री जी को जिन्होंने दबे हुए इतिहास को आज भारत के सामने रखा। अब ये देखने के बाद अगर हम ना जागे तो कौन बचाएगा इस सनातन धर्म को, कौन बचाएगा? मेरी अपील है सबको, ये मूवी जरूर देखें, क्योंकि ये पिक्चर नहीं है, ये इतिहास का वो पन्ना है जो हमसे छुपाया गया, हमसे दबाया गया है। हम भी देखें, हमारे बच्चों को भी दिखाए। और मैं तो यहाँ तक अपील करूँ, यहाँ तक अगर सनातन धर्म मंदिर ये सब हम कहते हैं तो सब मंदिर वालों को, सब सनातनी धर्मियों को, सब धर्माचार्यों को, गादीपतियों को भी अपने अपने तरफ से जितनी क्षमता उतनी टिकट लाके जो नहीं देख पा रहे उनको ये पिक्चर दिखानी चाहिए, ताकि भारत का वो इतिहास जो हमसे छुपाया गया वो जन जन मानस तक पहुंचे। हमारे बच्चों को जो पता नहीं है, जो हमारे बच्चों को जो गुमराह किया जा रहा है इतिहास के पन्नों को मिटाकर, उनको हमारा भारतवर्ष का इतिहास बताया जाए। और मैं तो ये कहूँगा, जब इतिहास की बात है, इतिहास को प्रमोट करने की बात है, तो मैं इस राज्य सरकार को भी अपील करता हूँ कि हिंदुओं के इस इतिहास को उजागर करने में आज ये हिंदू आपसे भी कह रहा है कि इस पिक्चर को जल्द से जल्द टैक्स फ्री करे, ताकि अधिक से अधिक लोग देख सकें। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, पदाधिकारीगण और हमारे यहाँ के जो समाज के संत हैं, उन सभी को हमारे माननीय देवरानी जी, वासुदेव देवरानी जी साहब, उन्होंने यहाँ पर फिल्म दिखाई है आईनॉक्स में, और सभी लोग यहाँ पर आए। तो कश्मीर फाइल्स फिल्म है, वास्तव में देखने लायक है कि भारतवर्ष के लिए आज किसने कितना त्याग करा और किसने किस तरह के सहन करिए इस अत्याचारों को, तो वो हमको देखना चाहिए और देखकर हमको सीखना चाहिए कि अगर हम भारत में रह रहे हैं तो हमें राष्ट्र के प्रति समर्पित रहना चाहिए, चाहे वो हम किसी भी धर्म से हों। अगर ये हम भावना रखेंगे तो ही हम इस भारतवर्ष में रह पाएंगे। तो ये हम लोगों ने यहाँ पर देखा, और किस तरह जो 90 के जो पहले 90 के पहले जो लोग हुए थे, जन्म लिया उनके बाद में, जिनको इस विषय में हम जैसों को किसी को इतना ज़्यादा नहीं पता था, तो आज नहीं पता था, तो आज इस फिल्म को देख के हकीकत बताई जा रही है। और जो अग्निहोत्री जी प्रोड्यूसर जिन्होंने इस फिल्म को बनाया है, मैं उनको धन्यवाद दूंगी। उसके साथ साथ मैं आज हमारे नरेंद्र मोदी जो प्रधानमंत्री है उनको धन्यवाद देना चाहूँगी, जिन्होंने इतने प्रयासों के साथ आज 370 हटा दिए। और हम लोग बहुत ही खुश हैं, इस तरह के प्रधानमंत्री का होना और इस तरह के व्यक्तित्व का होना बहुत ज़रूरी है। तो वासुदेव देवनाथ जी जो हमारे MLA साहब है उत्तर से, उनको मैं धन्यवाद दूंगी कि उन्होंने हम सभी को यहाँ पर। न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी YouTube चैनल के साथ फिर मिलते हैं ताज़ा खबरों के साथ। न्यूज चैनल को